अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक ऐसा हलवा जिसके बहुत ही फ़ायदे हैं। तो चले करते हैं रेसिपी स्टार्ट, और मैं आपको इस वीडियो में साथ साथ इसके फ़ायदे भी बताऊँगी। तो इसके लिए जो जो चीज़ें हमें चाहिए होंगी उसमें है देसी घी, गंदम का आटा, ठीक है। उसके अलावा आप इसमें लेंगे ज़ीरा, और साथ इसके लिए आपको चाहिए चीनी, या आप हस्ब ज़रूरत चीनी आप इस्तेमाल करेंगे, और साथ में 1 गिलास पानी का, ठीक है। तो सबसे पहले आपने एक सॉस पैन में आप देसी घी डाल के उसे गरम कर लें। जैसे ही आपका ऑयल गरम होने लगे आप उसमें शामिल करेंगे आटा, ठीक है। और आपने आटे को साथ ही मिक्स करते रहना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना बने, ठीक है। ये देखें, आप इसमें चेक करें, इसमें आटे को बॉईल आने लग गया। अब इसमें आप ऐड कर दें ज़ीरा। ज़ीरा ऐड करने के बाद आप इसको अच्छे से मिक्स कीजिए और मिक्स करते रहें ताकि इसमें जो बबल्स हैं वो बनना स्टार्ट हो जाए। बबल्स बनेंगे तो इट मीन कि आपके जो ज़ीरा और आटा वगैरह है वो पकना स्टार्ट हो गया। और इसमें आप शामिल कर दें 2 छोटी इलायची। आप इसमें चम्मच साथ साथ हिलाते रहें ताकि ये नीचे ना लगे। ये आप चेक करें, इसमें बबल्स आना स्टार्ट हो गए हैं। ये आप चेक करें, और इसकी कंसिस्टेंसी भी साथ साथ गाढ़ी होती जाएगी। तो बात करते हैं इस हलवे के फ़ायदे की। सबसे पहला फ़ायदा इसका ये है कि आपको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, जैसा कि अब मौसम भी चेंज हो रहा है तो इसमें ये बहुत आम है। इससे नज़ला, ज़ुकाम, खांसी ख़त्म हो जाती है। और दूसरा फ़ायदा ये है कि आप आफ्टर डिलीवरी इसे भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत अच्छा होता है, इससे आपको ताकत आती है। और तीसरा इसका फ़ायदा ये है कि जो लोग वेट गेन करना चाहते हैं वो भी अगर ये खाना शुरू कर दें, रात को सोने से पहले खाएं, तो इससे वेट गेन आपका हो जाता है, ठीक। और इसमें अब हमने ऐड की है चीनी, ठीक है। आप चीनी को साथ साथ मिक्स करेंगे। चीनी चूँकि आप शीरा इसमें से निकलेगा तो इसकी कंसिस्टेंसी और ही ज़्यादा थिक होगी और ये नीचे भी लगना स्टार्ट होगा। तो आप साथ साथ चम्मच भी हिलाते रहें ताकि ये नीचे ना लगे, ठीक है। आँच आप इसके लिए मीडियम रखेंगे ताकि जो आपका हलवा है वो तह को ना लगे, ठीक है। क्योंकि अगर तह को ये लगता है तो जायके में भी थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है। तो आप चम्मच साथ साथ हिलाते रहें। ये देखें, इसमें बबल्स भी बनना स्टार्ट हो गए हैं, और इसकी कंसिस्टेंसी आप चेक करें, देखिए किस तरह की होगी है। ये आप चेक कर सकते हैं। और उसके बाद आप इसमें ऐड कर लें बादाम। बादाम आप ऐड करें तो हलवे का जायका और भी मज़ेदार हो जाएगा। तो ये हमने इसमें ऐड कर लिए बादाम। आप अपनी मर्ज़ी के मेवा जात इसमें अगर ऐड करना चाहें तो आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब हमने बादामों को अच्छी तरह से भून के मतलब इसमें पकाना है अच्छे से, ठीक है। आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लें ताकि जो बादाम है वो उसमें गल जाए ना। ये आप चेक करें, और साथ अगर आप चेक कर लें, अगर आपको मीठा कम लग रहा हो तो अभी हम इसमें मज़ीद मीठा भी ऐड कर सकते हैं, मतलब चीनी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, हम थोड़ा सा इसमें मीठा कम लग रहा था तो इसमें हमने चीनी मज़ीद ऐड कर ली है। अब ये देखिए, ऑयल जो था वो ऑयल इसमें से निकलना स्टार्ट हो गया। थोड़ा सा मज़ीद पानी ऐड कर लें ताकि बादाम अच्छे से बिल्कुल गल जाए। और अगर आप इसे डेली रूटीन में भी यूज़ करना चाहें तो आप इसे ईज़िली यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इससे आप सारा दिन सुस्ती से मतलब जो थकन वगैरह होती है वो भी ख़त्म हो जाती है। आप काफ़ी एनर्जेटिक इससे रहते हो, क्योंकि ये आपके जिस्म में जो है वो एनर्जी लाता है।
ये आप चेक करें, देखें किस तरह बादाम भी गल गए, हमारा ऑलमोस्ट जो हलवा है वो तैयार हो चुका है। और जो हमने इसमें देसी घी डाला था वो भी सारा बाहर निकल आया है। मतलब आपका जो हलवा है बिल्कुल रेडी हो चुका है। चलें हम इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ये चेक करें, माशाल्लाह। आप भी ये लाज़मी ट्राई कीजिएगा और ट्राई करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कैसा लगा आपको हलवा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।